अब हिजाबे पर्दा गैबत उठाया जाएगा, एक दिन वो आएगा। He is a Shia religious scholar and a well-known khatib Ahle Bayt. He is an alumni of the Islamic Seminary Jamia Amirul Mu'mineen alayhi salam, Najafi House, Mumbai. Also an alumni of the religious seminary in the holy city of Qum, where he spent over a decade acquiring higher religious education. Currently, he is a faculty in his alma mater in Jamia Amirul Mu'mineen alayhi salam since the last two decades. Many of his students are today recognized as well as established religious scholars. We proudly welcome onto the stage Hujjatul Islam Maulana Sayyid Muhammad Qaisar Rizvi Sahab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin wa la'anu da'im ala adaihi majma'in min al-an ila qiyam yawmiddin. أما بعد فقد قال مولانا علي بن الهادي عليه الصلاة والسلام واختاركم لسره واجتباكم بقدرته. ہماری گفتگو امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ولایت تکوینی کے سلسلے میں. قبل اس کے کہ تھوڑی سی وضاحت کروں, البتہ یہ موضوع بہت وسیع ہے اور جو وقت ملا ہے بہت مختصر ہے, لیکن اپنی بات اس میں آپ کے سامنے رکھنے کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات یہ کہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کی خلقت دنیا کے کسی بھی انسان کی خلقت کی طرح نہیں ہے. نہ انبیاء کی خلقت ایسی ہے, نہ مرسلین کی, نہ عام انسانوں کی. خدا نے اہل بیت کو اپنے عظمت کے نور سے پیدا کیا ہے. خدا نے جو قدرت دی ہے وہ کسی اور کو قدرت نہیں دی. اللہ نے جو کمال دیا کسی اور کو کمال نہیں دیا. اللہ نے جو علم دیا وہ کسی اور کو علم نہیں دیا. تو جب وہ نہ ہماری طرح سے پیدا کیے گئے, نہ ہماری طرح سے ان کا عنصر وجودی ہے, نہ ہماری طرح سے ان کا علم ہے, نہ ہماری طرح سے ان کے کمالات ہیں, تو پھر کسی بھی انسان کو ان کو اپنے جیسا کہنے کا حق نہیں ہے. وہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہماری طرح سے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا کمال ہماری کمال کی طرح نہیں, ان کا علم ہمارے علم کی طرح نہیں, ان کی قدرت ہماری قدرت کی طرح سے نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں خاص قدرت دے کر کے بھیجا ہے اس دنیا میں. وہ نورانی مخلوق ہیں, وہ ہماری طرح سے خاکی نہیں ہیں. وہ اس وقت تھے کہ جب صرف خدا تھا اور کوئی نہیں تھا. عالم انوار میں ان کا وجود تھا, کسی اور کا وجود نہیں تھا. اسی لیے آپ کی قدرت کے سلسلے میں امام علی نقی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ آپ کو زیارت جامعہ میں جو فقرہ ہے, خدا بند عالم نے آپ کو اپنے اسرار اور رموز کے لیے اختیار کیا ہے اور اپنی قدرت کے لیے تمہیں منتخب کیا ہے. اللہ فرماتا ہے اپنی قدرت کے لیے آپ کو منتخب کیا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عظمت کے ساتھ دنیا میں بھیجا کہ کوئی انسان حتی انبیاء میں, مرسلین میں, اولیاء میں نہیں ہے, تو پھر ان کی قدرت کا بھی کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا ہے, ان کے علم کا بھی کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا ہے. اب آئیے دیکھیں کہ خدا بند عالم نے جو قدرت آل محمد علیہ السلام کو عطا کی ہے, اسی قدرت کی بنا پر عالم
तकवीन में या कह लीजिए मौजूदात में मखलूकात में तसर्रुफ रखते हैं। खुदा ने जो कुदरत इनको दी है वो ऐसी कुदरत भी नहीं है। हम शिया सनाशरी मजहब इमामिया का अकीदा है कि अल्लाह ने आल मोहम्मद को मिन जुमला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को जो कुदरत दी है वैसी कुदरत नहीं है कि अल्लाह ने ये कुदरत दे दी और देने के बाद वो बैठ गया और अब अगर वो कुदरत लेना भी चाहे तो नहीं ले सकता है। नहीं, अल्लाह जिस तरीके से अपने कादिर मुतलक होने की सूरत में आल मोहम्मद को कुदरत दिया उसी तरीके से वो इस बात के ऊपर भी कुदरत रखता है कि वो अगर इनसे कुदरत लेना चाहे तो ले सकता है। हम उस खुदा को मानते हैं, उस कादिर मुतलक को खुदा मानते हैं। और अल्लाह ने जो कुदरत आपको दी है उसी कुदरत की बिना पर मौजूदात आलम के ऊपर तसर्रुफ करते हैं और इसी तसर्रुफ को विलायत तकवीनी कहते हैं। अब विलायत तकवीनी क्या है? विलायत कहते हैं इक्तदार को, हुकूमत को। तकवीनी यानी कायनात, कायनात में पाई जाने वाली तमाम मौजूद तमाम मखलूक के ऊपर उनका इक्तदार और उनकी हुकूमत का होना। तो बहस यह है कि क्या आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम और आज इस ज़माने में इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजो शरीफ तमाम मौजूदात आलम के ऊपर हक के तसर्रुफ रखते हैं या नहीं रखते, हक इक्तदार का रखते हैं या नहीं रखते हैं? बात बहुत आसान है अजीजाने गिरामी। जब इमाम फरमाते हैं तो इमाम के कलाम से ही इमाम की अजमत और मंजिलत को पहचानेंगे, किसी और के कलाम के जरिए नहीं। ज़ियारत जामिया में आपने फरमाया वजतबाकुम बिकुदरते, अल्लाह ने अपनी कुदरत के जरिए से, अपने कुदरत के जरिए से मुंतखब किया है। तो ये कौन सी कुदरत है? क्या वो कुदरत है कि जिस कुदरत के जरिए से इंसान घर बना लेता है? ये वो कुदरत है जिसके जरिए इंसान प्लेन बना लेता है? ये वो कुदरत है जिसके जरिए से इंसान मोबाइल ईजाद कर लेता है? क्या ये वो कुदरत है जिसके जरिए से इंसान हुकूमत कायम कर लेता है, एक इंसान दूसरे इंसान के ऊपर, एक शहर पे, जो है वो देहात पे, या एक मुल्क के ऊपर? या वो कुदरत है कि जिसके जरिए से इंसान अपने आप में कोई एक कुव्वत पैदा कर ले? अगर घर बना लेना, अगर किसी चीज के ईजाद करने का नाम कुदरत है, तो अल्लाह ताला ने आप ही को क्यों मुंतखब किया? ये तो बहुत से इंसान कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि कोई और कुदरत है जिसके लिए अल्लाह ने आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को मुंतखब किया है, और वो कुदरत कोई और कुदरत नहीं है बल्कि वही कुदरत है कि जिसको आम इंसान अंजाम देने से आजिज है। रद्दुशम, सूरज का पलटाना, शक्कुल कमर, चांद के दो टुकड़े कर देना, तारों को अपने दरवाजे पर बुला लेना, बीमारों को शिफा दे देना, जिसके पास बेटा न हो उसे फर्जंद अता कर देना, ये वो कुदरत है कि जिसको अल्लाह ने अपने इन मखसूस बंदों को अता किया है। और ये नहीं कि न कहिए कि आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को ये कुदरत मौजजे को अनवान से दी है, मौजजा एक अलग चीज़ है और कुदरत एक अलग चीज़ है। नहीं, इसी को विलायत कहते हैं। क्यों? इसलिए कि अगर आप गौर करें कुरान करीम में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के लिए सूरह आले इमरान की 49 में इरशाद होता है, जनाब ईसा के ज़बानी नकल करता है परवरदगार आलम, जनाब ईसा जब बनी इसराइल की तरफ भेजे गए और उसके बाद जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा उन लोगों से कि मैं तुम्हारी तरफ आया हूँ, किस लिए आया हूँ? जो बात कही है वो ये, अखलुको मिन अत्तैर, अखलुको लकुम, मैं तुम्हारे लिए वो परिंदा मिट्टी से बनाऊंगा जिसके अंदर मैं फूकूंगा, दम करूंगा। ये कौन कह रहा है? जनाब ईसा अलैहिस्सलाम। अखलुको, और उसके बाद वो उहयिल मौता, मैं मुर्दे को जिंदा करूंगा।
तो या ओही अरबी का लफ्ज है, मुतकल्लिम का सेगा है, जिसमें यह मान आता है मैं जिंदा करूंगा, मैं बीमार को शिफा दूंगा, मैं खल करूंगा। तो बात यह है, अगर खल करना, रिज्क देना, मौत देना, हयात देना ये अल्लाह की जात से मखसूस होता तो कुरान जनाब ईसा की ज़बानी नकल न करता। जनाब ईसा की ज़बानी नकल करना बताता है कि ये काम है तो अल्लाह ताला का, मगर खुदा जिसे चाहे उसे अता कर देता है। तो जब अता कर देता है तो फिर वो खुदा के इज़्न से उसे अंजाम देने की कुदरत रखता है। लिहाजा कोई ये नहीं कह सकता कि विलायत तकवीनी इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़र्जो शरीफ के लिए मुमकिन नहीं है। नहीं, ये कमाल है परवरदगार आलम की तरफ से आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के लिए। और ये तो वही तसर्रुफ है कि जिसका इकरार गदीर के मैदान में पैगंबर इस्लाम ने मौलाए कायनात के लिए था। जब मन कुन तो मौला फरमाए तो उसके पहले फरमाया था क्या, अलस्तु औला बिकुम मिन अनफुसिकुम, क्या मैं तुम्हारे नफ्सों के ऊपर तुमसे ज्यादा हक के तसर्रुफ नहीं रखता हूं। जब कहा, सब ने इकरार कर लिया, तब आपने फरमाया मन कुन तो मौला। तो उसी सिलसिले का तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। जब उसी सिलसिले वसायत तो जानशीनी से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है तो इमाम वही कुदरत रखते हैं, वही इक्तदार रखते हैं जो इक्तदार मौलाए कायनात को हासिल था, जो इक्तदार रसूलुल्लाह को हासिल था। और आज इस जमाने में अगर कोई मिसाल देखना चाहते हैं, कहीं जाने की जरूरत, बहुत सी मिसालें हैं। आज जमाने का इमाम हजरत इमाम महदी अज्जलल्लाह ताला फरजो शरीफ के सिलसिले में न जाने कितने ऐसे वाकयात हैं कि जिसमें आपने अपने इस इक्तदार को और अपनी इस कुदरत को लोगों के सामने जाहिर किया है। हिल्ला शहर में अबू राजे हमामी के नाम से एक मोमिन रहता था, वहाँ का हाकिम नासबी था, और इतना तासुब था कि हिल्ला शहर में मकाम अमीर अल मोमिनीन सलाम के नाम से एक जगह थी। जब बैठता था अपने दरबार में तो अपनी पुश्त करके मकाम अमीर अल मोमिनीन सलाम की तरफ बैठता था, इतना ज़्यादा तासुब। लोगों ने कहा कि अबू राजे हमामी है जो लोगों को अहले बैत के दुश्मनों के खिलाफ जो है वो बुरा भला कहते हैं, उसको बुलाया और मारा, इतना मारा, इतना पीटा, इतना मारा। रिवायत है, यानी जो नकल किया है, जिसको मोहद्दिस नूरी ने नकल किया है, अल्लामा मजलिसी ने बिहार में भी नकल किया है कि इतना मारा, दांत टूट गए, जबान खींच ली और वो चलने के लायक न रहे। बिल्कुल जब ये समझ लिया कि ये मर चुके हैं तो छोड़ दिया उनको। अब जब छोड़ दिया तो लोगों ने उनको अपने घर ला करके रखा और क्या करे, सब छोड़ के चले गए यही इंतजार में कि बस इनका दम अभी निकलने वाला है। रात में वो खुद कहते हैं कि मैं अकेला इमाम ज़माना से तवस्सुल किया, जबान थी नहीं, मैंने दिल में इरादा किया अपने ज़माने के इमाम से। इतने में, ये ख्वाब की बात नहीं है, ये मुशाहिदे की बात है और हुजूरी बात है कि इमाम का नूर कमरे में फैला और इतने में इमाम आए करीब मेरे, दस्ते मुबारक से मेरे जिस्म के ऊपर एक मर्तबा फेरा और कहा, ऐ अबू राजे हमामी उठो, बाहर जाओ और अपने अहलो आयाल के साथ काम करो। मैं उठा तो देखा मेरे सारे दांत मौजूद हैं, सारे जिस्म के ऊपर जख्म खत्म हो चुका है, ऐसी कुदरत आ चुकी है कि इसके पहले कोई कुदरत नहीं थी। लोगों ने देखा, यह खबर आम हुई, नासबी हाकिम तक यह खबर पहुंची, उसने बुलाया, देखा हाँ ये तो सही कह रहे हैं। लिहाजा वो ये करामत और ये कुदरत इमाम की देख करके वो भी तौबा करने पर मजबूर हो गया और उसके बाद उसने उनको अजियत नहीं दी। ये दलील है इस बात की कि जो हक के तसर्रुफ अमीर अल मोमिनीन को गदीर खुम के मैदान में रसूलुल्लाह ने खुदा की जानिब से अता किया था, उसी सिलसिले के ये आखिरी इमाम उनके पास भी आज न सिर्फ इंसान के ऊपर बल्कि दुनिया के तमाम मौजूदात के ऊपर भी इनका तसर्रुफ पाया जाता है, जिसका कोई इनकार नहीं कर सकता। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद वालिहि ताहिरीन। ऑन बिहाफ ऑफ 12 टॉक्स वी प्रेजेंट humble token of appreciation.
Shukriya. Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Summarizing Maulana Qaisar Sahab's speech, where he spoke about Vilayat-e-Taqwini, he said that the Ahle Bayt alayhim as-salam are the special creation of Allah, so no man can compare himself or herself to them. Imam Mahdi alayhi salam has been bestowed the authority or the Vilayat of Taqwini on the entire creation of the universe, which is the same as our Holy Prophet, peace be upon him and his family, and the Imams before him. Sadaqallahu al-Aliyyul Azim.